शीत दिने अधिक शीत जो ठंडा बा काशरे आपण माने आक्रांत होइथांती आउ ए ठंडा और काशरू मुक्ति पाइबा पई अनेक मेडिसिन भी खाउथिबे। तबे दर्शक बंधु बेले बेले एमिति भी होई थाए मेडिसिन खाइले ठंडा बा काश कमी न थाए। ता छुड़ा आपण केतेबा मेडिसिन खाइबे। बेले बेले मेडिसिन खाइबा पई विरक्त भी लागि थाए। तबे दर्शक बंधु जानिचंती ठंडा और काशरू मुक्ति पाइबा पई आपण केवल मेडिसिन खाइबा जरूरी ताहा नुहे। एमिति अनेक उपाय अछि जहाँ आपन ठंडा और काश को कम करदब। जेमिति कि महू आपण महू खांतु देखिबे ठंडा और काश जेमिति गायब हो जिवो। तेबे आसंतु जानिबा आपण केउ प्रणाली रे बा केमिति महू खाइबे। शीत दिने ठंडा जिनस खाइले गलारे इन्फेक्शन होई थाए। एही समय रे हल्का गरम पानी रे महू और लेंबू मिसाई पीले गला ठीक होई थाए। शीत दिने ज्वर ठंडा नाक न फिटिबा और काश को ठीक करिबा पई महू रामबाण परी कार्य करि थाए। एथिपई अदा रस रे महू मिसाई पियंतु ए सब समस्या दूर होई जिवो। दर्शक बंधु आपण एमिति भी करि परिबे। आपण महू को चाटी खाई परिबे कारण महू को चाटी खाइले मध्य ठंडा और काश भली समस्या रु मुक्ति पाई परिबे। दिन को एहीपरी 2 रु 3 थर महू खाइले काश बंद हो जाए। आपण चाहिले डालचीन पाउडर रे भी महू मिसाई खाई परिबे काहेकि ना एहा बेस फायदा। गोटे कप गरम पानी रे 1 चमच महू मिसाई पीले दिन सारा शरीर को एनर्जी मिली थाए। दर्शक बंधु बेले बेले एमिति भी होई थाए आपण काम कला बेले थक्का अनुभव करुथिबे। तबे आमे आपनको गोटे कथा कहबो आपण दिन को गोटे कप गरम पानी रे 1 चमच महू मिसाई पियंतु देखिबे आपनको काम करिबा पई केमती एनर्जी मिलिबो। तबे आमे कहिथिबा उपाय अनुसार आपण महू खांतु और सुस्थ रहंतु।